आइए जानते हैं माइक्रोवेव ओवन में कैसे भुने बैंगन। आवश्यक सामग्री: बैंगन, लहसुन, मिर्च, माइक्रोसेव बाउल। बैंगन को धुल करके कटिंग करके देख लें। जब फ्रेश बैंगन हो तो उसमें लहसुन और मिर्च को भर लें। बैंगन के ऊपरी लेयर पर ऑयल लगा दें। ऑयल लगाने के बाद बाउल में रख दें। बाउल को ओवन के अंदर रखें और माइक्रोवेव में 6 मिनट के लिए लगा दें। लीजिए 5 मिनट में बैंगन भुन गए हैं। मेरे कम बैंगन थे इसलिए कम समय में भून गए हैं।